तो संगवारी हो मुर्गी डला के दे अभी हल्का हल्का पानी मारूँ मस्त दिखा एकदम यहाँ मन डबरा कर कटिंग करे नहीं कैसे कर दिक्कत होगा और के साल पैरा उड़ा डाले संगवारी हो पूरी हो गई तुमन का करत हव अवा देखा था मुल्लू कावा थे बा मुल्लू की है अवा देख पापा ये दे अंडा का के हरे ए ये 3 ठन 4 ठोतियो बन गए ऐसे बना के बाहरी ले गोला लपेट के देखना अगला कितना है ऐसे संगवारी हो जय जोहार जय छत्तीसगढ़। स्वागत है आज के नए वीडियो में। तभी हम मन के वो घर के कल की ढलाई हुई संगवारी हो तो आज एक ढलाई करत हैं एमा संगवारी हो मुसवा मन अतलग करते तो अभी एमा डाला थे बन हमन हाँ झिल्ली डाल के मुरमी नहीं गा टकला राम रुक जा यदि मैं मुरमी डाला था संगवारी हो पातर पातर ताकि उड़ावे में तो पैरा डालबे तो जल्द मतलब मुसवा मन हाँ पूरा चुंडर थे और पूरा रंगत करत थे भी इमा का टिकी पूरा इतनी बार के ज़्यादा मुसवा काटते रहता पूरा रंधी खोली में टपाटप चुनते तो भी डाला था संगवारी कौन कौन इसमें डालता था झिल्ली डाल के मुर्गी कमेंट करके बिल्कुल बताओ संगवारी ये मतलब देसी जुगाड़ भुवनेश्वरी साफ सफाई करत कचरा मल्ला नहीं करवाया अब देख भी अब पक्का बना था ना मकाम है पक्का मकाम बना था झुहा और हमारे भिंडी कितना मस्त सुंदर दिखा संगवारी देखो भिंडी और ये भाजी लूबे तो आज चेच भाजी ला मस्त लफरा लफरा दिखा ना का टकलू लफरा लफरा दिखा बढ़िया चक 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 का है तो संगवारी हो मुर्गी डला के दे अभी हल्का हल्का पानी मारूँ मस्त दिखा एकदम जना मन डबरा कर कटिंग करे नहीं कैसे का दिखत है और के साथ पैरा उड़ा डाले संगवारी हो सभी ला डाल दे मुर्गी ला हमार रंगत करत हो दे ला पाइप ला है ए लोहारी पूरा तोड़ दे और मई के खरा ठीक आवन के हरा संगवारी मोड़ बड़े तो वक्त झूलना है और यह ला रहे हैं हाथ दगौरी जा ट्रेन में पता पूरी हो गई है अभी पापा हाथ दर पथा है पानी देख ओ दे नाना घंसू पानी दी तो बात है और मम्मी हा काला फेंका था जो हाल फेंका था और मस्त पापा पानी मत कर अब दी सुंदर से गुंडू गुंडू मल्ला तुमन का करत हव अवा देखा था मुल्लू कावा थे बा मुल्लू की है अवा दे चाची का करत थे सिर में नाना तो जब संगवारी हो गए पापा दर पा गए संगवारी हो पानी है दे सुंदर से अब मुसवा नहीं काटा है अब हाँ वारी हो दीदी लेगा था वह छेना नीचे में है ना वो अब संगवारी हो महू लेगा देला अभी चलो चलो संगवारी हो महू चला तो नीचे चलो ये देख नानी नानी काकरा हंसते हैं बोल बोल
संगवारी हो काबर मुसवा में नहीं लेती ता झिल्ली लगा उनका अभी कुछ सामान नहीं कुछ सब एती निकाल रहे ने हाथ चोरो बुरो दिखा संगवारी हो हमारे घर देखो। चलो अब दीदी नाना मला दिखा संगवारी अभी नानी है और आंधी भाजी टकली टकली हो हंसू हाय ऐसे कर दे रे ऐसे कर दे बाएं का हाथ टूटा देखा था बाएं नाना ते क्या करत हस आवर मंजन घस मत घसे कस मंजन वाह ही नशा है कि थे वो कौन सा मंजन घिसे वो दे देख कौन सा मंजन घिसेगा ठेकलू वाला बाबा हंसू हाय कि तो रे हाय बाय अब संगवारी हूँ मैं चला था खोर पार देखो पापा को चलो संगवारी हूँ अब मैं चलता हूँ अब संगवारी मैं चलता हूँ चाची मनपति चलो देख ना वो हाय बाय देखो एमन झगड़ा चाची का करत थेला मसाला है करत थे मसाला बनाता थे चल जा जो हाथ जैसे बाय बाय कर वारी हो मैं बाहर इधर के जात था छत पर पापा पूरा धो दी चला इतना भी दिखत है एक मम्मी झाड़ू संगवारी हो झाड़ू दे दे मम्मी इतनी साफ करे थे वो देख काला फिर बोला थे भोग ले गया फिर ले गया संगवारी हो और पापा वत्ती साग भाजी मन में पानी पलोवा संगवारी एकदम मस्त हरा भरा दिखा ना संगवारी हो एकदम मस्त हरा भरा संगवारी हो एक ठन वद्दे बछरू ये दे एक ठन बछरू और एक ठन बछरू कति गएगा और एक ठन बछरू वत्ती लुका के संगवारी हो और ये हरे पेड़ पे हमारे बड़े मामा के अच्छा दिखा था संगवारी हरा भरा तो संगवारी हो आज ब्लॉग के दूसरा दिन और हमार घर बाबू है बनावत है वह बाहरी एकदम मतलब नेचुरल देसी वाला देसी जुगाड़ तो 2 ठन बन गए ना का ये 3 ठन है 4 ठोती बन गए है ऐसे बनाए जाते बाहरी देखा लात नहीं मैं देख शीर के ना का कांसी है शीर खेत में रहते संगवारी हो हम सब जागे रही थे और सफ़ेद सफ़ेद जब फूल थे ना वाला कांसी की थे और यू फूल थे सफ़ेद इला छीर के थे हमारे ढला आ गया दाना नुनी मुँह बना के खावा केठान है ये केठान एक बाहरी है नौ ठन बाहरी संगवारी हो हमारे चूल्हा है तो अब दा पानी गिरा थे वह ये 2 महीहा चूल्हा वो 1 महीहा चूल्हा सिगड़ी यू सिगड़ी ना और मौसम फिर गड़बड़ावा थे संगवारी हो इतना पानी गिरी ठंडा हवा चला थे
हमारी भाजी। चना भाजी हो गए टोरे के लिए। दमा डाल बरी है फरही फरही फूला थावेगा। फूल धरे है भाई ओदे फूल ही ये गाड़ी में संगवारी पापा रखो ना नहीं पापा रखो संगवारी को संगवारी को अभी जाती नानी नाना मना संतु हाय बाय बाय आओ अबे आओ अबे बाय बाय संगवारी को अभी चल दी नानी मन घर अद्दे जात संगवारी को नानी मन संगवारी का चल दी घर। अब चलो हम चलथन घर।